हेलो दोस्तों, आज ऐसी चीज़ का अनबॉक्सिंग करूँगा। बड़ा पैकेट छोटा धमाका कहा जाए। एक इलेक्ट्रॉनिक गैजेट है, तो चलिए शुरू करते हैं। बिल बिल में तो कुछ नहीं दिख रहा है, कट गया। इसको साइड करते हैं। फोटोनिक्स का है Type-C to USB OTG एडाप्टर। तो आप समझ ही गए होंगे इसको किस लिए मंगाया गया है। जैसे कि आजकल, क्योंकि आजकल सैमसंग आईफोन में केवल Type-C केबल बस दे देता है और एडाप्टर अलग से लेना पड़ता है। तो अपने पुराना एडाप्टर USB Type-A वाला रहता है, उसमें लगाने के लिए है। तो मैं एक बार आप लोग को दिखा देता हूँ चार्ज में लगा के। तो चलिए इसको सेटअप करते हैं चार्जर पे। ये कनेक्ट इधर हो गया और ये हमारे पास एक केबल है और एक केबल नया केबल है, अभी तक ओपन नहीं। एप्पल का केबल है, ओरिजिनल iPhone 15 का। कनेक्ट हो गया, चार्ज भी करके दिखा देते हैं एक बार। देख सकते हो, है ना, बड़ी काम की चीज़। मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। अमेजन से मंगाया गया है और 109 रुपये में आया है ये।